बैठते या सीढ़ियाँ चढ़ते हुए अपने घुटनों से आवाज़ें सुनते हैं। और अगर आप ऐसा हो रहा है तो परेशान होने की बात नहीं है। आज की वीडियो इसी मौजू के ऊपर है और बहुत सारे लोग इस तरह की आवाज़ें उनके घुटनों से अक्सर आ रही होती हैं। इस आवाज़ को पॉपिंग, क्रैकिंग या इसको मेडिकल टर्म में क्रूपाइटिस कहते हैं। इसमें ये बात का तो ये बहुत नॉर्मल होती हैं। होता क्या है कि ये जो अगर हम अपने नी का गौर से देखें तो ये कैप्सूल की मानद होता है, यानी अगर आप घुटनों को देखें तो ये कैप्सूल की मानद है। इसके ऊपर और नीचे दो हड्डियां हैं, उनके दरमियान में जो स्पेस है उसमें एक फ्लूइड होता है जिसे साइनोवल फ्लूइड कहा जाता है। ये फ्लूइड इसको लुब्रिकेशन का काम करता है, जिसके अंदर जो है ये हड्डियाँ जो है वो मूव करती हैं और इसको जो मजबूती से पकड़ा होता है वो इनको मसल्स ने इनको मजबूती से पकड़ा हुआ होता है। तो ये जो फ्लूइड है, बात का इस फ्लूइड के अंदर बबल बनते हैं, नाइट्रोजन गैस के बबल, जिसकी वजह से ये नॉर्मली आवाज़ पैदा होती है। ये क्रैकिंग चलते हुए आपका जो है वो घुटने में से अक्सर आवाज़ आना या सीढ़ियाँ चढ़ते हुए आवाज़ आना कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। अगर कोई दर्द महसूस नहीं होता, सिंपल आवाज़ आती है, तो इसमें कोई इतना ज़्यादा प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये नाइट्रोजन बबल हो सकते हैं, लेकिन अगर इसके बावजूद अगर उसमें से दर्द होता है या वहाँ सोजस होती है या बहुत ज़्यादा आपको चलने में प्रॉब्लम है या बिल्कुल मूव करने में बहुत प्रॉब्लम है, तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है, फिर आपको कंसर्न होने की ज़रूरत है, फिर आपको तवज्जो करने की ज़रूरत है। इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? कोई इंजरी हो सकती है या बहुत हैवी लिफ्टिंग हो सकती है, बहुत बड़ी एक्सरसाइज हो सकती है, एज रिलेटेड हो सकता है कि आपकी एज ज़्यादा हो रही हो तो इसकी वजह हो सकती है। इसके अलावा कुछ मिनरल्स की कमी हो सकती है, जिसमें कैल्शियम, विटामिन डी या ऐसी चीज़ों की कमी इसकी वजूहात हो सकती हैं। या आपका सोने की पोजीशन अगर सही नहीं है तो भी ऐसा हो सकता है कि उस वहाँ से आपको कोई पेन या दर्द हो रहा हो या स्वोलन हो रही हो। या इसके अलावा जो सीरियस कंडीशन है उसे ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है या आर्थराइटिस हो सकता है। आर्थराइटिस में भी ऐसे ही जो है वो स्वोलिंग होती है और वहाँ पेन होना शुरू हो जाता है, स्टिफनेस होती है। इसके अलावा ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी ये हड्डियों का भुरभुरापन होना या वो उनके जोड़ों के दरमियान जो है वो स्पेस का हो जाना या लुब्रिकेंट का कम हो जाना हो सकता है, जिसकी वजह से हड्डियाँ आपस में टकराने की वजह से उनके जो कोने हैं या वो आपस में रगड़ खाने की वजह से कार्टिलेज का डैमेज होना इसमें हो सकता है। कोई टेंडन्स का डैमेज होना हो सकता है, कोई मसल्स डैमेज होना हो सकता है। अगर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है, पेन है, तो आपको कंसर्न होने की ज़रूरत है। अब हम बात करते हैं कि इसके लिए जो ट्रीटमेंट है वो मोस्टली जो डॉक्टर्स हैं, जब आप डॉक्टर से मिलेंगे, अगर तो आपको नॉर्मल है, कुछ नहीं है, तो आपको सबसे पहले रेस्ट, RIC राइस याद रखना है। R फॉर रेस्ट, आपने रेस्ट करना है। I फॉर आइस, आपने बर्फ़ के साथ उसको आपने सोक करना है, उसको वहाँ पे टकोर करनी है, बर्फ़ को उस जगह पे आपने रखते हुए उसको कंप्रेस करना है। इसके अलावा C फॉर कंप्रेशन, आपने उसको दबाना है, कंप्रेस करना है। और E फॉर एलिवेटेड, यानी आपने अपनी हाइट से, अपने हेड की हाइट से ऊंचा उस पाँव को रखना है और रेस्ट करना है, तो इससे भी ये दर्द जो है वो कम हो सकता है। इसके अलावा आपको गर्म ठंडे पट्टियों से भी, अगर स्वोलिंग नहीं है, सिर्फ स्टिफनेस है, तो आप आइस के साथ, बर्फ़ के साथ आप उसके ऊपर कंप्रेस करें, वरना हॉट वाटर के साथ भी आप उसको कंप्रेस कर सकते हैं। इसके अलावा मसाज कर सकते हैं ऑयल का। इसके अलावा आप रेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ बेंट ऐसे आपको बेल्ट मिलते हैं जो आप उसके ऊपर चढ़ा के जो है वो रेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ जूते की पोजीशन भी हो सकती है। आप जूते इस तरह के पहनेंगे जो बहुत हाईली ग्रिप वाले हों, अच्छी ग्रिप वाला जूता पहनेगा, स्लिपी जूता नहीं पहनना। जूते का जो नीचे का सोल है उसका बेहतर पोजीशन में होना बहुत ज़रूरी है, उसकी वजह से भी बाज़ ये स्टिफनेस या पेन हो सकती है। इसके अलावा आपकी लेग स्ट्रेच करना एक्सरसाइज है, नॉर्मल एक्सरसाइज है जो इसके लिए आप कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप मेडिसिन की बात करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको डॉक्टर जो है वो स्टेरॉइड एंटी इन्फ्लेमेटरी पेन किलर, जिसमें आइबुप्रोफेन है या नेप्रोक्सन है, ये पेन किलर दिए जाते हैं ताकि वहाँ पेन जो है वो कम हो सके। इसके अलावा डायरेक्ट इंजेक्शन भी उसमें लगाए जाते हैं। स्टेरॉइड के डॉक्टर मुख्तलिफ वो नोयत को देख के उसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के इंजेक्शन भी लगाए जाते हैं। इसके अलावा आपको सप्लीमेंट भी दिए जा सकते हैं जिसमें विटामिन डी है, कैल्शियम है,
उसकी कमी से भी ऐसा हो सकता है। इसके लिए आप अच्छी फूड का इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रोटीन, हाई प्रोटीन खाएं, जो फ़िश है, फ़िश का इस्तेमाल ज़्यादा करें, कैल्शियम वाला फूड खाएं, विटामिन डी वाला फूड जो है उसका ज़्यादा इस्तेमाल करें, जो ड्राई फ्रूट्स हैं, आलमंड है, नट्स हैं, इस तरह की चीज़ों का आप इस्तेमाल ज़्यादा करें। इसके अलावा कुछ सप्लीमेंट हैं जो कम्बिनेशन में भी मिलते हैं, जिसमें ग्लूकोसामाइन है और इसके अलावा जो है कॉन्ड्रेटन सल्फेट है या MSM है, तो मिथाइल सल्फोनाइल मीथेन, इसका कम्बिनेशन भी जो है वो सप्लीमेंट में मौजूद है। इसके बारे में भी कहा गया है, इसका कोई मेडिकली प्रूफ नहीं है, लेकिन इस सप्लीमेंट के बारे में कहा जाता है कि अगर ये तीनों कम्बिनेशन में सप्लीमेंट मिलते हैं, अगर ये आप 3 मंथ के लिए रेगुलरली अगर आप 2 टाइम उस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं, तो आपका जो ये पेन है वो इससे आपको सुकून आ सकता है, आपको बेहतर आ सकता है, क्योंकि ये कार्टिलेज को इम्प्रूव करवाता है और उसके अंदर जो पानी कम हो जाता है, जो फ्लूइड कम हो जाता है, उसकी जो है वो प्रोडक्शन को इन्हांस करने में हेल्प करता है। इट मे बी, ये कोई ज़रूरी नहीं है, इसके बारे में FDA ने अभी कोई गाइडलाइन नहीं दी, लेकिन ये इसके बारे में, ये चूँकि हर्बल सप्लीमेंट है तो ये बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है इन कम्बिनेशन के अंदर। मुख्तलिफ पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ ब्रांड्स हैं जो इसको दे रहे हैं और इसके अलावा मुख्तलिफ बाहर से भी ब्रांड आते हैं जिनमें ये तीनों कम्बिनेशन में जो है वो मिलता है, कॉन्ड्रेटन सल्फेट, ग्लूकोसामाइन और MSM। तो ये तीनों कम्बिनेशन में आपको ये मिल सकते हैं। इसके अलावा आप इसके लिए बहुत सारी थेरेपी करवाई जा सकती है। आप किसी आर्थोपेडिस्ट या किसी फिजियोथेरापिस्ट के पास जाके उस एरिया की फिजियोथेरापी भी करवा सकते हैं। सबसे बेहतरीन इलाज इसका आपका रेस्ट है, इसके अलावा एक्सरसाइज है। इसके अलावा अगर कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इसके लिए डॉक्टर आपको एक्सरे या MRI का कहेगा, ताकि उसके अंदर अगर कोई मेजर प्रॉब्लम है तो वो डॉक्टर उसको डिटेक्ट कर सके। तो अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम है आपके साथ भी, तो आप इसके लिए वरीड होने की ज़रूरत नहीं है। अगर तो नॉर्मल है, पेन नहीं है, तो इतना प्रॉब्लम नहीं है, वो एक नॉर्मल नाइट्रोजन बबल है। लेकिन अगर सीरियस पेन हो रहा है और स्वोलिंग हो रही है तो आपको फ़ौरन डॉक्टर को चेकअप करवाने की ज़रूरत है। इसके अलावा हर्बल में जो है वो मुख्तलिफ कहवे वगैरह भी लोग पीते हैं, जिसमें आप अदरक, काली मिर्च और दूध का, गर्म दूध का आप मिक्सचर अगर पीते हैं तो ये पेन के लिए बेहतरीन है। इसके अलावा अदरक की चाय बेहतरीन है, इसके लिए अगर अदरक की चाय का आप इस्तेमाल करते हैं वो भी इसके लिए बेहतरीन है। इसके अलावा मोरिंगा पाउडर, ये जिसे सुवांजना कहा जाता है, मोरिंगा पाउडर की चाय अगर आप पीते हैं और मोरिंगा पाउडर को एज ए कैप्सूल लेते हैं तो वो भी इस मकसद के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट्स जितने हैं उनको आप मिक्स करके उसमें विटामिन D जो है वो उससे आप ले सकते हैं। फ़िश का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपके पेन को रिलीफ मिलेगा। हमारा मकसद आप तक अच्छी बात पहुंचाना है, आप भी इस बात को आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा। जो लोग न्यू हैं वो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आप तक अच्छी से अच्छी वीडियो पहुँचे।